हेलो गाइस, कहते हैं ना कि पैन में बहुत दम होता है। यानी एजुकेशन में एक ऐसी चीज होती है जिसे पाकर हम अपने एम को प्राप्त कर सकते हैं। और यही चीज अब इंसानों से ना रहकर जानवरों में भी चली गई है। हाँ गाइस, मिली एलेक्स से, जो कि ऐसा तोता है जिसे हम एल्बर्ट आइंस्टाइन से भी कंपेयर कर सकते हैं। तो देखा आपने किस तरह ये तोता हमारे क्वेश्चन का आंसर दे रहा है। मानो लगता है कि ये एक ना एक दिन प्राइमरी स्कूल टॉप कर ही लेगा, मुझे ये लगता है।